सर्दियाँ आ गई हैं। आज हम बनाने जा रहे हैं गुड़ की चाय। यहाँ हमने 3 लौंग ली है, आधा इंच अदरक, इसको अच्छे से कूट लिया है, 2 कप पानी। इसमें अदरक और इलायची को अच्छे से बॉईल होने देंगे। 1.5 चम्मच के करीब हमने चाय पत्ती डाली है, इसको भी अच्छे से बॉईल होने देंगे। बहुत ही बेहतरीन और टेस्टी हमारी ये चाय बनती है। 2 चम्मच यहाँ हम गुड़ डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करके बॉईल होने देंगे। और बॉईल यहाँ हमें दूध को ऐड करना है और इसको अच्छे से चलाना है। थोड़ा सा बॉईल होते ही हमारी चाय तैयार हो जाएगी और पीने में बहुत ही लाभकारी, सर्दी जुकाम खांसी के लिए भी बहुत ही हेल्दी होती है ये। वाह, बहुत ही टेस्टी और लाजवाब हमारी ये चाय बनकर तैयार